morning, students. How are you all? I hope you all are fine. Okay, students. Now open your semester 2 book and open page number 3 in your English textbook. Today I am going to teach you a lesson. Lesson number 1, Kalidas. Students, now pay attention in your textbook. First, I will read this lesson and you have to listen it carefully. Lesson number 1, Kalidas. Kalidas was the court poet of King Vikramaditya of Ujjain. He wrote many plays and poems in Sanskrit. There is a beautiful story of how Kalidas got his name. It also tells us how he became a great poet. He could not go to school because he was very poor. He had to tend his father's sheep. In a nearby city lived a king who had a beautiful and intelligent daughter. Her name was Vidyavati. She said, "Whoever can answer my questions will be my husband." Many kings, warriors, and learned men tried to answer her questions, but they could not. They had to go away disappointed. She laughed at them. They were very angry with her. They wanted to teach her a lesson. One day, some disappointed learned man saw a young shepherd sitting on the branch of a tree. He was cutting it. They thought, "How foolish this young shepherd is. He is cutting the branch on which he is sitting. Soon he will fall down." Suddenly they had an idea. They made a plan. They asked him to go with them to the city. He agreed to do so. There they gave him tasty food to eat and delicious buttermilk to drink. Then he slept on a soft bed. When he got up, they turn your page, bathed him, rubbed oil into his skin, and then sprinkled perfume on him. They dressed him in fine clothes and tied a white and gold turban on his head. The poor illiterate shepherd now looked like a great scholar. Then they said to him, "Listen, shepherd, where we are taking you to the king's palace. There the princess will ask you questions. Don't answer. Make actions with your hands. We will do the rest." The shepherd agreed. The shepherd and the learned man reached the palace. The guards took them to the princess. Vidyavati laughed when she saw the finely dressed young man. She thought, "Another fool has come to try his luck." The learned man said, "Princess,
here is a great scholar. You can ask him any question, but he will not speak. He will answer only with gestures. The princess then pointed one finger at the shepherd. The learned man made sign to him. He pointed two fingers at her. Then she made more gestures. He replied with gestures. The scholars explained the meaning of the gestures very cleverly. The princess thought, "What an intelligent man! He shall be my husband." The next day, the princess married him. After the wedding was over, she had a great shock. She found out that the young scholar was an illiterate shepherd. She wept bitterly. She understood that the learned man had tricked her. What was she going to do now? How was she going to live with a foolish husband? At last, she thought of a plan. She said to her husband, "Go to the Kali temple tonight and bolt the door from inside. At midnight, the goddess Kali will knock on the door and ask you to let her in. Tell her that you will open the door only if she blesses you with wisdom. If the goddess agrees, open the door and let her in. If she doesn't agree to bless you, don't." The shepherd did what the princess told him to do. When the goddess came, she agreed to bless him with wisdom. He opened the door. Then the goddess Kali wrote the sacred letters of the Sanskrit language on his tongue. When he returned to the palace, he could sing beautiful poems in Sanskrit. The princess was very proud of him. The shepherd became a great poet. He was now called Kalidasa, or the servant of Kali, because the goddess Kali had blessed him. Okay, students, now I will explain you this lesson. Kalidas was the court poet of King Vikramaditya of Ujjain. Kalidas उज्जैन के राजा विक्रमादित्य के दरबार में एक कवि थे. He wrote many plays and poems in Sanskrit. उन्होंने बहुत सारे plays यानी नाटक और poem संस्कृत में, poem यानी कविताएं संस्कृत में लिखी है. There is a beautiful story of how Kalidas got his name. एक बहुत ही beautiful story है कि कालिदास को ये नाम कैसे मिला. It also tells us how he become a great poet. वो इतने महान कवि, इतने great यानी कि महान कवि कैसे बने, ये भी हमें बताते हैं. He could not go to school because he was very poor. वो जो कालिदास थे वो स्कूल नहीं जा सकते थे क्योंकि वो बहुत ही poor यानी कि बहुत ही गरीब थे. He had to tend his father's sheep. उसे उसके पापा के शीप यानी कि भेड़ चराने का काम करना पड़ता था. टेंड
T-E-N-D, tend. Tend means take care of, यानी कि उसको उसे चराने का काम करना पड़ता था. In a nearby city lived a king who had a beautiful and intelligent daughter. एक पास के शहर में एक किंग यानी राजा था और उस जिसकी एक बहुत ही ब्यूटीफुल और इंटेलिजेंट यानी बहुत ही होशियार बेटी थी. हर नेम वॉज विद्यावती. उसका नाम विद्यावती था. सी शेड हूएवर कैन आंसर माय क्वेश्चंस विल बी माय हस्बैंड. उसने कहा कि जो मेरे क्वेश्चन का आंसर देगा उसे मैं अपना पति बनाऊंगी. मैनी किंग्स वॉरियर्स सॉरी वॉरियर्स एंड लर्न मैन ट्राई टू आंसर हर क्वेश्चंस बट दे कुड नॉट. बहुत सारे किंग यानी बहुत सारे राजा वॉरियर्स वॉरियर वॉरियर्स मीन्स पीपल हु फाइट इन अ बैटल और अ वॉर. उसको क्या बोलते हैं वॉरियर्स. एंड लर्न मैन. लर्न मैन यानी विद्वान लोग विद्वान मैन. ट्राई टू आंसर हर क्वेश्चंस. वो बहुत सारे राजा वॉरियर्स और विद्वान लोगों ने उसके क्वेश्चन का आंसर देने का ट्राई किया पर वो लोग उसके आंसर नहीं दे पाते थे. दे हैड टू गो अवे डिसअपॉइंटेड. लर्न यानी हैविंग अ लॉट ऑफ नॉलेज. जिसके पास बहुत ही नॉलेज होता है उसे क्या कहते हैं लर्न. लर्न यानी विद्वान लोग. पर वो सब कोई उसका आंसर दे नहीं सकता था. दे हैड टू गो अवे डिसअपॉइंटेड. डिसअपॉइंटेड मीन्स अपसेट बिकॉज वॉट दे होप फॉर डिड नॉट हैपन. उन लोगों को डिसअपॉइंटेड मीन्स नाराज निराश होना. उन्हें निराश होके जाना पड़ता था जाना पड़ा. She laughed at them. वो उन सब के ऊपर हंसती थी. They were very angry with her. वो सब उसके ऊपर क्रोधित थे angry थे गुस्से में थे. They wanted to teach her a lesson. वो उसको सबक सिखाना चाहते थे. One day some disappointed learned man saw a young shepherd sitting on the branch of a tree. एक दिन वही निराश विद्वान लोगों ने एक यंग शेफर्ड को देखा. ये यंग शेफर्ड है उसको देखा कि वो जो पेड़ के ऊपर जो पेड़ की डाली के ऊपर बैठा था. यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो कि ये शेफर्ड है वो और वो कहाँ पे बैठा है जिस पेड़ पे बैठा है उसी डाली को क्या कर रहा है वो कट कर रहा है. ही वॉज कटिंग इट. वो उसे काट रहा था. दे थॉट हाउ फुलिश दिस यंग शेफर्ड इज. वो सोचने लगे कि ये कितना फुलिश फुलिश यानी कि बेवकूफ कितना बेवकूफ शेफर्ड है कि ही इज कटिंग द ब्रांच ऑन विच ही इज सिटिंग. जिस पे वो बैठा है उसी को वो कट कर रहा है. सून ही विल फॉल डाउन. जैसे डाली कटेगी वो क्या होगा वो गिर जाएगा. सडनली दे हैड एन आइडिया. तुरंत ही उनको एक आइडिया आया. दे मेड अ प्लान. उन्होंने एक प्लान बनाया. दे आस्क हिम टू गो विथ देम टू द सिटी. उन्होंने उससे कहा कि तुम हमारे साथ सिटी यानी कि शहर में चलो. ही एग्री टू डू सो. वो मान गया. देयर दे गेव हिम टेस्टी फूड टू ईट एंड डिलीशियस बटर मिल्क.
उन्होंने उसे अच्छा टेस्टी फूड, अच्छा खाना दिया और उसे डिलीशियस बटर मिल्क और बटर मिल्क यानी छाछ भी, अच्छी छाछ पीने को भी दी। देन ही स्लेप्ट ऑन ए सॉफ्ट बेड, फिर वो सॉफ्ट बेड यानी कि नरम गद्दे पे सो गया। व्हेन ही गॉट अप दे टर्न योर पेज, बाथ हिम, रब ऑयल इनटू हिज स्किन एंड देन स्प्रिंकल परफ्यूम ऑन हिम। जब वो जागा तो उन्होंने उसको नहलाया, उसकी स्किन पे ऑयल लगाया और फिर परफ्यूम भी छिड़का। दे ड्रेस हिम इन फाइन क्लोथ्स एंड टाइड अ वाइट एंड गोल्ड टर्बन ऑन हिज हेड। उसको उन्होंने उसको अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए और उसके सिर पे, हेड पे वाइट और गोल्ड कलर की टर्बन यानी कि पगड़ी भी डाली। द पुअर इलिटरेट शेफर्ड नाउ लुक लाइक अ ग्रेट स्कॉलर। वो पुअर यानी कि गरीब, इलिटरेट यानी कि अनपढ़, वो गरीब अनपढ़ शेफर्ड अभी बड़ा विद्वान लग रहा था, ग्रेट स्कॉलर यानी कि विद्वान लग रहा था। देन दे सेड टू हिम, लिसन शेफर्ड, वी आर टेकिंग यू टू द किंग्स पैलेस। उन्होंने उसे कहा कि सुनो शेफर्ड, हम तुम्हें राजा के महल में ले जा रहे हैं। द प्रिंसेस विल आस्क यू क्वेश्चंस। वहां पे प्रिंसेस है, वो तुम्हें कुछ क्वेश्चन पूछेंगी। डोंट आंसर, तुम उसे आंसर मत देना। मेक एक्शंस विथ योर हैंड्स, तुम बस अपने हाथ से ही हाथ हिलाते रहना। वी विल डू द रेस्ट, बाकी हम सब देख लेंगे। द शेफर्ड एग्री, शेफर्ड मान गया। द शेफर्ड एंड द लर्न्ड मैन रीच द पैलेस। शेफर्ड और वो विद्वान लोग थे, वो महल में, पैलेस में पहुंच गए। द गार्ड्स टूक देम टू द प्रिंसेस। वो गार्ड थे, वो प्रिंसेस के, वो उसे प्रिंसेस के पास ले गए। विद्यावती लाफ व्हेन शी सो द फाइनली ड्रेस यंग मैन। विद्यावती लाफ, विद्यावती हंसने लगी जब उसने देखा कि एक यंग मैन आया है। शी थॉट अनदर फूल हैज कम टू ट्राई हिज लक। वो सोचने लगी कि फिर से एक फूल अपना लक अजमाने के लिए यहाँ पे आया है। द लर्न मैन सेड, प्रिंसेस हियर इज अ ग्रेट स्कॉलर। वो जो विद्वान लोग थे उन्होंने प्रिंसेस को कहा कि प्रिंसेस ये एक बड़ा स्कॉलर है। यू कैन आस्क हिम एनी क्वेश्चन बट ही विल नॉट स्पीक। तुम उसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकती हो पर वो नहीं बोलेगा। ही विल आंसर ओनली विथ जेस्चर्स। वो इशारों में ही आंसर देगा। इलिटरेट मीन्स अ पर्सन हु डज नॉट नो हाउ टू रीड एंड राइट। जो पर्सन वो पढ़ना भी नहीं जानता, लिखना भी नहीं जानता, उसको क्या बोलते हैं? इलिटरेट। इलिटरेट मीन्स अनपढ़। एंड स्कॉलर, SCHOLAR, स्कॉलर। स्कॉलर मीन्स अ पर्सन हु नोज अ लॉट अबाउट अ सब्जेक्ट, उसको क्या बोलते हैं? स्कॉलर। The scholars explain the meaning of these gestures very cleverly. Sorry, students. The princess then pointed one finger at the shepherd. Princess ने शेफर्ड के सामने अपनी एक उंगली दिखाई। The learned man made sign to him. जो विद्वान लोग थे, learned man थे, उन्होंने उसको इशारों में समझाया। ही पॉइंटेड टू फिंगर्स एट हर।
तो उसने उसकी तरफ टू फिंगर्स यानी कि दो उंगली दिखाई। देन शी मेड मोर जेस्चर्स, फिर उसने बहुत सारे इशारे किए। ही रिप्लाइड विथ जेस्चर्स, उसने भी इशारों में उसे रिप्लाई दिया। द स्कॉलर्स एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ द जेस्चर्स वेरी क्लेवरली, जो स्कॉलर थे उन्होंने बड़ी चालाकी से, वेरी क्लेवरली, बड़ी चालाकी से सभी का इशारों में आंसर दिया। द प्रिंसेस थॉट व्हाट एन इंटेलिजेंट मैन, ही शैल बी माय हस्बैंड। प्रिंसेस ने कहा कि, प्रिंसेस ने सोचा कि ये बहुत ही इंटेलिजेंट मैन है, वो ही मेरा हस्बैंड बनेगा। द नेक्स्ट डे द प्रिंसेस मैरिड हिम, अगले दिन प्रिंसेस ने उससे शादी कर ली। मैरिड यानी शादी करना। अगले दिन प्रिंसेस ने क्या किया, उससे शादी कर ली। आफ्टर द वेडिंग वॉज ओवर शी हैड अ ग्रेट शॉक, शादी होने के बाद उसे एक बहुत ही ग्रेट शॉक, शॉक यानी झटका लगना, उसे एक बहुत ही बहुत झटका लगा। शी फाउंड आउट दैट द यंग स्कॉलर वॉज एन इलिटरेट शेफर्ड, जिससे उसने शादी की है वो क्या है, वो एक अनपढ़, इलिटरेट यानी अनपढ़ शेफर्ड है। शेफर्ड मीन्स जो भेड़ बकरियां चराता है उसको क्या बोलते हैं, शेफर्ड। जिससे उसे शादी की थी वो एक क्या था, वो एक अनपढ़ शेफर्ड था। शी वेप्ट बीटरली, बीटरली बीटरली मीन्स इन अ वे दैट शोज फीलिंग्स ऑफ सैडनेस और एंगर। शी वेप्ट बीटरली मीन्स वो फुट फुट कर रोई। शी अंडरस्टूड दैट द लर्न मैन हैड ट्रिक हर, वो समझ गई कि जो विद्वान लोग थे वो लोगों ने उसे धोखा दिया। वॉट वॉज शी गोइंग टू डू नाउ, अब वो क्या करे। हाउ वॉज शी गोइंग टू लिव विथ अ फुलिश हस्बैंड, वो एक बेवकूफ, फुलिश यानी बेवकूफ, बेवकूफ आदमी के साथ, बेवकूफ पति के साथ कैसे पूरी जिंदगी रह सकती है। एट लास्ट शी थॉट ऑफ ए प्लान, उसने एक प्लान के बारे में सोचा। शी शेयर टू हर हस्बैंड गो टू द काली टेम्पल टू नाइट एंड बोल्ट द डोर फ्रॉम इनसाइड, उसने अपने हस्बैंड को कहा कि तुम काली माता के टेम्पल में जाओ, काली माँ के मंदिर में जाओ और वहाँ से अंदर से दरवाज़ा है वो बंद कर देना। एट मिड नाइट द गॉडेस काली विल नॉक ऑन द डोर एंड आस्क यू टू लेट हर इन। एट मिड नाइट यानी आधी रात को जो काली माता है, माँ काली है, वो दरवाज़ा खटखटाएगी, पर तुम उसे ऐसे मत अंदर आने देना। टेल हर दैट यू विल ओपन द डोर ओनली इफ शी ब्लेसिस यू विद विजडम, तुम उनको कहना अगर आप मुझे बुद्धि प्रदान करें, विजडम यानी बुद्धि प्रदान करना, आप मुझे बुद्धि प्रदान करेंगे तो ही मैं आपको अंदर आने दूंगा। इफ द गॉडेस एग्रीज ओपन द डोर एंड लेट हर इन, अगर वो इफ शी डजंट एग्री टू ब्लेस यू डोंट ओपन द डोर, अगर वो नहीं मानी तो दरवाजा मत खोलना। द शेफर्ड डिड व्हाट द प्रिंसेस टोल्ड हिम टू डू, शेफर्ड ने वही कहा जो उसे प्रिंसेस ने कहा था। When the goddess came, she agreed to bless him with wisdom.
जब माँ काली आई तो उसने बोला कि आप मुझे बुद्धि प्रदान करो। ही ओपन द डोर, उसने डोर ओपन कर दिया, दरवाजा खोल दिया। देन द गॉडेस काली रॉट द सेक्रेड लेटर्स ऑफ द संस्कृत लैंग्वेज ऑन हिज टंग। तब माँ काली ने उसकी टंग पे यानी उसकी जुबान पे संस्कृत भाषा में उसके ऊपर सेक्रेड लेटर्स मीन्स धार्मिक चीजें लिख दी। When he returned to the palace, he could sing beautiful poems in Sanskrit. जब वो महल में वापिस आया तो वो बहुत अच्छी पोएम संस्कृत में गाने लगा। The princess was very proud of him. वो प्रिंसेस उसके ऊपर बहुत ही गर्व फील महसूस करने लगी। The shepherd became a great poet. जो शेफर्ड था वो क्या हो गया, वो महान कवि बन गया, ग्रेट पोएट यानी महान कवि बन गया। ही वॉज नाउ कॉल्ड कालिदास और द सर्वेंट ऑफ काली। उसको कालिदास बोलते थे और उसको कालिदास का क्या हुआ, मतलब द सर्वेंट ऑफ काली। बिकॉज द गॉडेस काली हैड ब्लेस हिम, क्योंकि माँ काली ने उसको ब्लेस किया था। ओके स्टूडेंट्स, हियर आर सम हार्ड वर्ड्स ऑफ दिस लेसन। स्टूडेंट्स यू हैव टू रिपीट दिस हार्ड वर्ड्स आफ्टर मी। पी एल ए वाई एस प्लेस, P O E M S poems, I N T E double L I G E N T intelligent, W A double R I